السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بچنے کے لیے شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے بھائیوں دوستوں بزرگوں نوجوان ساتھیوں اور میرے پیارے ماں بہنوں کون سا پتہ معلوم ہو گیا ہوں گا آپ کو شمبھالو کا پتہ شمبھالو کا پتہ اللہ کی طرف سے ایک بہترین نعمت ہے الحمدللہ اس سے آپ کے پیسے بھی بچ جاتے اور صحت بھی بچ جاتے انشاءاللہ میرے بھائی دو مہینے پہلے آئے تھے جن کو جو ہے بیٹھنے نہیں آتا تھا اٹھنے نہیں آتا ایک منٹ ایسی تکلیف تھی بیٹھنے اٹھنے نہیں آتا تھا بہت پیسے خرچ کرے فون کی الٹا لٹکا ہی کہتے ان کو الٹا لٹکا ہی کہتے ایک منٹ الٹا لٹکا ہی کہتے پھر بہت سارے قسم کے ٹریٹمنٹ کرے دو سال سے بہت تکلیف میں تھے ہزاروں کے پیسے خرچ کرے لیکن الحمدللہ دو مہینے میں آلموسٹ 100% کیور ہو گئے ابھی ریزلٹ یہیں پہ ہے میں بتلاتا ہوں آپ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم خیریت ہاں کیا کیا تکلیف تھی آپ کو نس میں پورا پرابلم تھا اور آپ کے پاس آیا اور شولہ پور بتایا کاٹے کر کے بتایا کچھ بھی نہیں ہوا انجیکشن لیا تھا تھوڑا کم دکھتا تھا اس کے بعد پھر جیسے بھی کرا درج ہوا ہاں الٹا کون لٹ الٹا لٹکے ہاں الٹا لٹک گئے ہمارے پاس ایک ٹیم ہو کیا ایک پیر بن کے تین بار جھولا جھولا ایک بار یہ پورے نسا پورا خون رک کے جام ہو گیا تھا بعد میں آپ کے پاس آیا میں دیکھو یہ دیکھو یہ پورے نسا پورے باہر نسے کالے ہو گئے تھے کالے پورے باہر نکل گئے تھے اب پورا اندر ہے پورا صاف ہو گیا پورا کتنا پورا نرم ہو گیا 100% پورا کیور ہوگا کتنے پرسینٹ فائدہ ہوا میں نے پورا 90 پہ ایک مہینے میں چھوڑا دوسرے مہینے میں پورا 100 کو 100 الحمدللہ اب بیٹھ سکتے کیا بیٹھ سکتے میں تھا پہلے بیٹھنے نہیں آتا تھا پہلے بیٹھنے نہیں آتا ایسا بیٹھنے نہیں آتا تھا ہاں کو اور ایسا اٹھنے نہیں آتا تھا ذرا پیچھے ہٹو ہاں سر بیٹھو اب جی اب پورا بیٹھ رہے ہیں ہاں پورا بیٹھ رہے ہیں ماشاءاللہ دو مہینے میں ہاں دو مہینے پورا ریڈی ہو گئے پورا ریڈی ہو گئے ہاں کتنے پیسے خرچ کرے لاکھ روپے ڈالے ہوئے تھے دو سال سے بہت کرتا ہوں بیٹھو کتنے روپے خرچہ کرے لاکھوں کے پیسے خرچ کرے کچھ بھی نہیں ہوگا دو مہینے میں پورا فرق ہوگا پورا فرق ہوگا الحمد للہ ریمیڈی کیا کرے میں بولے اس کام آپ کو بولے دوا لیا دیکھے شمالو کو پتہ بند ہو گئے شمالو کو پتہ بند ہے ماشاء اللہ پورا آرام ہوگا کتنے آدمیوں کو لے کر آئے آپ بھائی جو ڈاکٹر صاحب کل 14 آدمی لایا تھا پرسوں پیر کے دن 16 آدمی لایا تھا آج 5 آدمی لایا تھا گئے مہینے بھی کتنے آدمیوں کو لائے تھے گئے مہینے میں بھی تقریباً 18-20 آدمی لایا تھا 18-20 آدمی سب بھی کیسے ہی سب بھی ماشاء اللہ سب کو دوا لے کے ڈاکٹر صاحب ہاں سب کی طبیعت کیسی ہے سب کی تو نارمل ہے سب بھی سب کو شفا ہوا سب کو شفا ہوا الحمد للہ الحمد للہ کیا کیا تکلیفاں تھے سب کو سب کو نسوں کا دیکھو ڈاکٹر صاحب کمبر کا جوڑا کا اور ہینڈی کیپ کا چلے نہیں آتا تھا 9 سال سے آنے کے بعد الحمدللہ چلنے لگا الحمدللہ الحمدللہ میں دیکھتے جا رہا ہوں الحمدللہ دو مہینے سے تو ادبیاں کو لے کر آ رہی ہوں اتنی شفا ہو رہی ہے اللہ کے فضل سے سب کو شفا ہو رہی ہے الحمدللہ یہ شفا تبھی چھوڑی جب آپ کو علم سکھا رہی ہیں یہاں پہ یہ جو ویڈیوز میں آپ جو چیزیں میں بول رہا ہوں یہ سیکھ کے آپ لوگوں کو سکھا کے ان کے پیسے بھی بچا رہے ہیں ان کی صحت بھی بچا رہے ہیں اور وہ دعا آپ کو شفا کے طور پہ جو ہے مدد کر رہی ہیں اللہ کے طرف سے سمجھ میں آ رہا ہمیں وہ دنیا میں ہے جہاں پہ آدم علیہ السلام کو سزا کے طور پہ بھیجا گیا ہے اور یہاں پہ سزا کاٹنے کے لیے وہ آئے ہوئے ہیں ٹھیک ہے تو یہاں پہ دولت سے خوشی خرید نہیں سکتے اور غم سے بھاگ نہیں سکتے ہر ایک چیز طے ہو چکی ہے جب آپ کسی کی مدد کرتے ہوئے کوئی بھی کام کریں گے کسی کی خوشی میں خوش رہیں گے کسی کی خوشی میں اچھائی میں آپ ان کا ساتھ دیں گے کوئی بھی تکلیف میں ہے تو آپ ان کی مدد کریں گے تو اللہ تعالیٰ بھی آپ کی مدد کرتے جب آپ کسی کا برا سوچتے کسی کا برا کرتے تو وہ الٹا ہم نج برا ہوتا جتنا بھی یہ علم سکھا رہا ہوں الحمدللہ یہ شمبالو کا پتہ آپ کی زندگی کو بدل دیتا یہ شمبالو کے پتہ بیٹھو یہ شمبالو کا پتہ پانی میں ڈال کے نہانے سے دردان چلے جاتے یہ شمبالو کے پتے میں اگر ڈیلیوری کے بعد عورتیں
एक चार पांच कट्टे संभालू के पानी में डाल के नहाएंगे तो फिर जिंदगी में दर्दा नहीं आते उनको इंशाल्लाह। ये असल जो है कुदरती शफा है इन चीजों में, अल्लाह ताला रखे हुए हैं वो शफा, लेकिन हमें महरूम है, हम ना मालूम नहीं है। लेकिन दर्द के गोलियां खाते खाते हमारी किडनियां खराब कर लेते जिंदगी भर, दर्द के गोलियां, शुगर बीपी के गोलियां, थायराइड के गोलियां, नींद के गोलियां, सेक्स के गोलियां, ये आपके किडनियां को मार देते। वो टेम्प्रवरी ले सकते हैं बस इमरजेंसी पॉइंट ऑफ व्यू, लेकिन परमानेंट हमें अल्लाह की इन नियामतों का सहारा लेना है, अल्लाह की इन नियामतों का सहारा लेना है, तब जाके इंशाअल्लाह आपके बड़े खतरनाक बीमारियों से आप बच सकते। ये शंभालू का पत्ता वेरिकोस वेन्स के लिए, जिनको मेरे भाई को सालों से तकलीफ थी, लाखों के पैसे खर्च करने के बाद भी कुछ भी फर्क नहीं हुआ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास एक महीने में 90% क्योर हो गया। दूसरे महीने से दवा भी नहीं ले, उन्होंने खाली अदमिया को लेकर आ रही। अब मैं पूछ रहा हूँ तुम्हें अच्छे हो गए भी, अदमिया को लेकर आ रही क्या है करके बोले तो सबकी दुआ मिल रही मुझे, सबकी दुआ मिल रही, सबको खुश देखने में मुझे खुशी हो रही बोल रहे उन्हों, सबको खुश देखता हुआ मुझे भी खुशी हो रही, इसलिए मैं खींच ले कर आ रहा हूँ अदमिया को। अल्लाह की कसम, एक रुपए की बात हुई क्या? एक रुपया मैं दे तू माशाल्लाह, मेरे को भी बहुत दिया जे, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बच्चे पांच बच्चे कमाने लगे हैं। हां हां, मैं आपका किसी का 10 रुपए खाने वाला नहीं, वो इंसान हो फिर इत्यात में को कई लेकर आ रहे हैं। हमदर्दी डॉक्टर साहब एक दूसरे से आराम हो भाई, तेरे कितने भी पैसे खर्चा करे क्या भी नहीं हुआ, बैठने उठने नहीं आ रहा, चल ले तकलीफ थी तेरे को। सबको शफा हो, अल्लाह का फजल करम है। ये चीज आप घर पे बैठ के कर लिए तो अच्छे हो जाते इंशाल्लाह, ठीक है ना। ये इलम सीखो घर पे बैठ के और लोगों की खिदमत करो, रिज़्क़ के चक्कर में अपना ईमान ख़राब न को कर लियो। ये दवाएं जितना भी बनाने का सिखा रहा हूँ, बना के आप 150 में दे के लोगों की खिदमत कर सकते, इससे ज़्यादा आप चार्ज करके लोगों को लूटने का ऐसा कुछ भी काम, अगर ये वीडियो से आपके लिए नहीं बोल रहा हूँ मैं, दुनिया के लिए बोल रहा हूँ, क्यों बोले तो ये एक बहुत बड़ा राज है जो मैं सारा खोल दे रहा हूँ। मैं इसलिए आप लोगों को सिखा रहा हूँ कि आप लोग अच्छे होकर घर में रह के इस दुआ करो, मेरे पास भी आने की ज़रूरत नहीं। जब आपको मेरे रेमेडीज भी असर नहीं कर रहे, आपको कौन से दवाएं भी असर नहीं कर रहे, आपको लाखों के पैसे पूछ रहे, इंशाल्लाह उस वक्त कलमा पढ़ो, अल्लाह को पहचानो और इंशाल्लाह एक बार भाई के नाते एक बार आके इंशाल्लाह मुझसे मुलाकात करो, तब मैं इंशाल्लाह आपको और थोड़ा एडवांस ट्रीटमेंट दे के मैं इंशाल्लाह आपको सही कर देता हूँ, ठीक है ना। जब तक जितनी भी रेमेडीज मैं बता रहा हूँ, जितने भी कुदरती चीज़ें मैं सिखा रहा हूँ, इंशाल्लाह आप घर पे बैठ के खुद अच्छे हो जाओ और अपनों को भी जो है अच्छा करो इन चीज़ों से, ठीक है ना। क्यों बोले तो आजकल एक इलम बांटने में डरते हैं हकीमा डॉक्टर, मैं बोल दिया तो अच्छे हो जाते, मेरा खाना पानी रुक जाता, मैं किसी को पॉइंट नहीं कर रहा हूँ, मैं कौन से डॉक्टर हकीमों को जो है ऐसा उंगली नहीं दिखा रहा हूँ। ऐसे लोग हैं जो सोचते हैं कि मैं अगर मेरा फार्मूला ये दे दिया तो मेरा पेशेंट चले जाता, मेरा रिज़्क़ रुक जाता। ये बहुत बड़ा शिर्क और गुनाह है, क्योंकि रिज़्क़ देने वाली ज़ात अल्लाह ताला की है। अगर आपके नसीब में रिज़्क़ है तो दौड़ते हुए आता, अगर आपके नसीब में रिज़्क़ नहीं है तो खाने के बाद भी उल्टी हो जाती, खाने के बाद भी उल्टी हो जाती, समझ में आ रहा। तो ये रिज़्क़, ये सांसें, ये हर एक नेमत अल्लाह ताला जितनी जितनी देना है आपको उतनी उतनी ज़रूर देते, बस सबका अच्छा करते हुए चलो, अल्लाह ताला हमेशा तुम्हारी मदद करते रहते हैं। क्यों बोलो, अल्लाह ताला 70 माओं से भी ज़्यादा मोहब्बत करने वाले हैं अपने बंदों को, और अपने बंदे को उदास तकलीफ़ में अल्लाह ताला देखना पसंद नहीं करते। तो हम भी हमारे मालिक को पहचानना है, अल्लाह को जो है पहचानना है, ये दिल में सिर्फ अल्लाह को बिठाना है और सिर्फ अल्लाह को राज़ी करने के लिए अल्लाह के बंदों को अल्लाह की पहचान कराते हुए अल्लाह के बंदों की खिदमत करना है और उनकी दुआ से
इस दुनिया में ख़त्म होने के बाद आखिरत में मरने के बाद जन्नत वाली ज़िंदगी इंशाअल्लाह जो हमेशा गुजारने वाली ज़िंदगी है वो ज़िंदगी को हासिल करना है इंशाअल्लाह। एक अमन का माहौल फैल रहा, ना कि सिर्फ हिंदू और मुसलमान, ऐसा मुसलमान में फिर सुन्नी तोंडा ऐसा कुछ भी नहीं मेरे दिल में। हर एक हिंदू मुसलमान क्रिश्चियन बुद्धिस्ट एवरीबॉडी इक्वल फॉर मी, हर एक पूरे सेम है। हमें खुद जो है दिलों में जहार डाल के तकब्बुर और नफरत से बीमारियों को बढ़ा ले रहे, ठीक है। तो ये जितना भी इलम मैं सिखा रहा हूँ इंशाल्लाह बैठ के सीखो, घर बैठे बैठे इंशाल्लाह आप तैयार हो जा सकते हैं। शंभालू का पत्ता आपके वेरिकोस वेन्स की तकलीफ को दूर कर देता इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से। तो शंभालू का पत्ता ले लो एक चार मुट्ठी, उसमें एक दो मुट्ठी हल्दी काटा डालो, एक मुट्ठी सेंधा नमक डालो, दाल को अच्छा पकाओ उसे। बद वो गर्म होने के बाद एक मलमल का कपड़ा डुबो डुबो के वेरिकोस वेन्स जो पैरों में खून का दौरान जो है पैरों में नीचे आता ऊपर के तरफ नहीं आता और वहाँ पे ब्लॉक होके नसा जो है मोटे मोटे हो जाते, और इसका ट्रीटमेंट लेज़र ट्रीटमेंट हो और जो है जुगनू भी रख के खून को सुस्ते, डिफरेंट वैरायटीज ऑफ ट्रीटमेंट है, लेकिन ये ट्रीटमेंट से आपको बहुत अच्छा रिजल्ट आता। इससे क्या करो, पानी में शंभालू का पत्ता हल्दी और जो है आप सेंधा नमक डाल के पका के मलमल के कपड़े में डुबो के मलमल के कपड़े से वो पानी सेकना वहाँ पे, तो आपके वेन्स पूरे लाइन पे आ जाते और खून पतला हो जाता। ये एक्सटर्नल अप्लीकेशन, ठीक है। तो फिर इंटरनल लहसुन भी अल्लाह की तरफ से एक तोहफा है। 1 करोड़ रुपए देता हूँ लहसुन को बनाओ, बना सकते कोई भी दुनिया का साइंटिस्ट बोला लहसुन पैदा कर सकता, नहीं कर सकता। पैदा करने वाली जात किसकी है, अल्लाह की है। तो अल्लाह की जात पे यकीन लाओ, लहसुन आपके खून को पतला कर देता। लहसुन को कुचल के 1 कप दूध में डालो, पकाओ, 1 कप से आधा कप कर लियो, 2 लहसुन या 3 लहसुन के कलियां या 4 भी ले सकते हैं आपके सेहत के हिसाब से, उसे पका के 1 कप से आधा कप करके पीने से इससे खून पतला हो जाता। अगर खून पतला हो गया तो पैरालिसिस नहीं होता आपको, आपकी बीपी नॉर्मल रहती, वेरिकोस वेन्स नहीं होता, दर्दा नहीं होते। दूध में लहसुन डाल के पका के सुबह सुबह नहार पेट पियो इंशाल्लाह, इससे खून पतला हो जाता और शंभालू के पत्ते से आपके वेरिकोस वेन्स की तकलीफ दूर हो जाती। दर्द होने का मेन रीजन जहां पे खून का दौरान सही नहीं होता वहां पे दर्द होता, तो ये खून के दौरान को सही कर देता, आपके दर्द को कम कर देता। और खट्टा खाने से खून गाढ़ा हो जाता और दर्द बढ़ जाता। ठंड के दिनों में दर्दा बढ़ने के चांसेस ज़्यादा हो जाते, तो खट्टा बिल्कुल मत खाओ। पानी गर्म करके पियो, घर में भी स्लीपर्स पहन के घूमो, एसी और जो है फ्रिज के आइटमों से बच के रहो। जितना अपनी सेहत की फिक्र करेंगे, जितना अपनी सेहत का ख्याल रखेंगे, उतना खुशहाल रहेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। और कैल्शियम के लिए भी चीज़ें खाओ आप, जैसा कि पुदीने की चाय, भेंडियाँ का ज़्यादा इस्तेमाल करो, अलसी मेथी का इस्तेमाल करो ज़्यादा, मच्छी भी खा सकते हैं उसमें भी कैल्शियम है। तो कैल्शियम की चीज़ें, मेरा पूरा डाइट चार्ट है, मेरी टीम को कॉन्टैक्ट करने से उन्होंने पूरा एक्सप्लेन कर देते हैं आपको इंशाल्लाह। ये चीज़ें अपनी आदत में आप ले लेंगे तो इंशाल्लाह आप कभी बीमार नहीं होंगे। और एक बात का खास ख्याल रखो, इतना सब कुछ करने के बाद इंशाल्लाह आपको रिजल्ट आता, वो 1-2% लोग हैं जिनको रिजल्ट नहीं आता, तो उन्हों भी समझो। अपना पेट नरम रहना, गैसेस नहीं होना, पेट ख़राब नहीं होना, मोशन साफ होना, उसके लिए भी मैं रेमेडीज डाली हूँ, वो भी देख के फॉलोअप कर लियो। वज़न ज़्यादा है, 1 चमचा एरेंडी का तेल रात को 1 गिलास पानी में डाल को पी ले के सो जाओ, इससे आपका वेट लॉस हो जाता और पेट भी साफ होता, जुलाबा होते नहीं, डरो मत, ठीक है। तो पेट को हमेशा साफ रखो इंशाल्लाह, फिर सारे मेरे रेमेडीज आपके ऊपर जादू की तरह असर करेंगे इंशाल्लाह। ये असर तबीज करेंगे जब आप अल्लाह ताला को पहचानते और अल्लाह के अलावा कोई और चीज़ों पे यकीन भरोसा अकीदा नहीं रखते इंशाल्लाह। हर महीना 1 से 5 तारीख तक गुलबर्गा, 6 तारीख को बीदर, 8 तारीख को रायचूर, 9 तारीख को करनूल इंशाल्लाह।
गुलबर्गा में अपोजिट पानी की टंकी, शोर गुम्बस रिंग रोड, बीदर में जामिया हाशमिया, दुल्हन दरवाजा चुन्ना भट्टी 6 तारीख को, 8 तारीख को रायचूर में अल सलामा फंक्शन हॉल, 9 तारीख को करनूल में ये एन आर नमस्ते फंक्शन हॉल, 17 तारीख को मैसूर, 18 तारीख को होसूर, 21 तारीख को मुंबई और इंशाल्लाह 24 तारीख को मैं विजयावाड़ा में मिलूंगा। मेरा फोन नंबर 9900366495779547938179704141। अस्सलाम वालेकुम।